सो गाइस पहले आप ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। मलाई थाहा छ म बब्बाल्छु मलाई कोहीसँग नदाँच्नु मनभरि रिस भएको घमण्डी ठिसहरू मसँग सङ्गत नै नलाग्नु तिन पानी भन्दा नि कडा छु हिरो भैसीमालाई ननाग्नु वाइ वाइ टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं। नेपाल के लिए मुंबई से बस मिलेगी क्या? उम्र से बड़े संस्कार है इसके। हे पार्थ रथ कहीं खाई की ओर ले चलो। तरबूज काफी बड़े हैं। भाई लोगों, इंस्टाग्राम को सार्वजनिक कोठा घोषित किया जाए। फॉलो कर लो यार।